रानी के चेहरे पर एक हल्की मुस्कान आई और फिर चिरनिद्रा में लीन हो गई। रानी प्रेमलता के देहांत के बाद राजा मदन पाल ने अपने वचन को निभाने का निर्णय लिया। पहली बार उसने अपनी बेटी को संदेश भिजवाया। आज राजा स्वयं उससे मिलने आएंगे। संदेश मिलते ही तारावती की आंखों में विश्वास और खुशी के आंसू छलक पड़े। जिस पिता को वह बचपन से तरसती रही, जिसकी एक झलक के लिए उसकी आत्मा तड़पती रही, आज वह स्वेच्छा से उससे मिलने आ रहा था। दरबार के कार्यों से निवृत्त होकर राजा मदन पाल जनाना महल की ओर बढ़ा। उसने धीमे स्वर में पुकारा, तारा। राजा की आवाज सुनते ही सज संवर कर राजकुमारी तारावती हर्ष और संकोच में डूबती उतरती अपने पिता के सामने आई। और तभी जैसे ही राजा मदन पाल ने अपनी बेटी को देखा, उसके कदम वहीं ठिठक गए। उसकी आंखें एक तक तारावती के चेहरे पर जम गईं। उसे ऐसा लगा जैसे सामने प्रेमलता का पुनर्जन्म खड़ा हो। वह सुन्न पड़ गया, आंखें भर आईं, गला रुंध गया। आज पहली बार उसने अपनी बेटी को देखा भी था और महसूस भी किया था। अपनी ही सगी बेटी पर दुष्ट राजा मदन पाल की नजरें बिगड़ चुकी थीं। जब पहली बार उसकी नजर तारावती पर पड़ी तो वह यह भूल गया कि यह उसकी अपनी ही पुत्री है। आज तक उसने इतनी सुंदर कन्या कभी नहीं देखी थी। उसे यकीन नहीं हो रहा था कि यह वही बेटी है जिससे वह हमेशा नफरत करता आया है। इतनी नफरत कि आज तक उसने उसका चेहरा तक नहीं देखा था, पर आज पहली बार देखते ही उसकी सारी सुध-बुध जाती रही और वह एक तक तारावती को निहारता रहा। उसकी आंखों में पिता का स्नेह नहीं, बल्कि एक वहशी नजरें थीं जो सारी मर्यादाएं लांघ चुकी थीं। चुपचाप वह वहां से उठकर अपने कक्ष में लौट गया। अब वह वासना के वश में था और लगातार उसी के बारे में सोचता रहा। उसका दिमाग सुन्न हो चुका था। हर ओर उसे तारावती का वही मुस्कुराता चेहरा दिखता। रात कब बीती, सुबह कब हुई, उसे खबर ही नहीं। इधर राजकुमारी तारा भी असमंजस में थी। वह अपने पिता से पहली बार मिली थी और ना जाने क्यों उस मुलाकात से उसे कोई सुखद अनुभूति नहीं हुई। उसे उनके चेहरे पर वो भाव नहीं दिखे जो एक पिता को अपनी बेटी से मिलने पर आते हैं। उल्टा उसके मन में डर समा गया। राजा मदन पाल को जब होश आया कि सुबह हो गई है तो उसने घोड़ा गाड़ी तैयार करने का आदेश दिया और नौकर संग जंगल में स्थित एक साधु के आश्रम की ओर चल पड़ा। कुछ ही देर में वह साधु के पास पहुंच